Hare Krishna. Guru Vaishnav Gane Kripate. Amra Ekane Sanatan Goswami-pader Bhajan Kuti. Tarpor Chaklesvar Mahadev. Pase Parangi Ghat. Bilastara Nauka, Nauka Bilas Lila. Gornito Darshan Kore Ekhane Eshechi. Ekhon Ekhane Sarvoprothom. Hrishikesh Maharaj. এখানকার নৌকা বিহার লীলা শ্রবণ করাবেন কৃষ্ণের যে নৌকা ছিল নৌকার নাম বিলাস নৌকা নৌকা শোনাবেন কিন্তু করবেন না লীলা আমরা আপনাকে জামাই বানাবো না অজ্ঞানতিমিরান্তস্য জ্ঞানঞ্জনশলাকয়া যস্যোরুন্মীলিতং যেন তস্মৈ শ্রীগুরবে নমঃ বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ দ্বীপাসিন্ধুভৈঃ পতিতানাম পাবনেভ্য বৈষ্ণবেভ্যো নমঃ চরণ কমলে অসংখ্য কোটি দণ্ডবত তৎপশ্চাৎ ভক্তি বেদান্ত পরিব্রাজক আচার্য নারায়ণ গোস্বামী মহারাজের চরণ কমলে অসংখ্য কোটি দণ্ডবত তৎপশ্চাৎ ভক্তি বেদান্ত তীর্থ মহারাজ মাধব মহারাজ বন মহারাজ শ্রীধর মহারাজ অন্যান্য ত্রিদণ্ডী পাদগণ মাতা ও ভগিনীগণের চরণে যথাযোগ্য দণ্ডবত প্রণাম গতকাল ডানঘাটি যে লীলাগুলো প্রকাশ করেছেন বৈষ্ণবগণ তার মধ্যে কিছু কিছু সময়ের জন্য ছেড়ে দিয়েছে এটা মধুর রসের লীলা সেই জন্য মধু প্রথমেই পান করিয়ে তারপরে আমি নৌকায় তুল ডানঘাটিতে শ্রীকৃষ্ণ আজকের মালি হয়ে বসে আছে কোথায় ওই গিরিরাজের প্রথম যখন থেকে আমরা ওইখান থেকে প্রণাম করে ওই গিরিরাজের ওখানে দান আর ওই দান ঘাটি থেকে কৃষ্ণ ওখানে মালি হয়ে আছে এদিকে সখীরা আর রাধারানী ফুল তুলছে কৃষ্ণের বলছে কিরে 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 এই সেই রোজ রোজ ফুল তুলে পালাও আজকে ধরেছি তোমাদের আজকের কারাগারে রাধারানী বলছি কে আমরা রোজ রোজ তো ফুল তুলি তাহলে আজকে কেন এমন করি আমরা দেবতার জন্য ফুল তুলি তার পূজার জন্য আর তুমি কেন এসে এরকম বলছো বলছে দেখতে তো বেশ সুন্দর এত সুন্দর এত রূপের জ্যোতি মনে হচ্ছে রাজকুমারী রাজরানী কিংবা দেবী তা তোমার একটা গুণ নেই তুমি চুরি করছো ফুল বলছে চুরি করছি কোথায় ও চুরি করো নেই তা গাছের ডালগুলো ভেঙেছো কেন এই গাছগুলো ক্ষতি করেছে তাই তোমাদের আজকের আমি এই কারাগারে রেখে দেব রাধারানী বুঝতে ইঙ্গিত করছে তোমাকে চুম্বন আলিঙ্গন করব রাধারানী একটু বক্র দৃষ্টি থেকে কটাক্ষ করে বলছে বক্র দৃষ্টি কেমন জানেন ট্যারা করে দাঁতে দাঁত চেপে বলছে তুমি দেখেছো বেজিয়ার নেউ সাপ সাপ যখন দেখে বেজি ওকে মাছ থেকে কেটে দেয় কেটে দিয়ে ওর মাঝে থেকে মাংস খেয়ে আবার জুড়ে দিয়ে দেয় আমরাও সেই রকম তোমার মাঝে কেটে রই তোমার দাঁত দিয়ে কেটে তার মানে তোমার অধরটা কেটে দেব আর আমাদের অধর অমৃত দিয়ে ওটা প্রলেপ দিয়ে এটা মধুরত বহুর প্রেমানন্দে হরি হরি বলো ওই দান ঘাটিতে এসে আমি এখন নৌকা বিলাসে ঢুকবো ওরে সবে সখী রে পারি করিতে নেব রাধা সখীর পারি করিতে
নেব কানের সোনা, ও জীবনে গোয়ালিনী, ও জীবনে গোয়ালিনী রসের বিনোদিনী। আর মথুরাতে পেঁচ দুধ মিশাইয়া পানি গো জীবন গোয়ালিনী, ও জীবন গোয়ালিনী রসের বিনোদিনী। মথুরাতে পেঁচ দুধ মিশাইয়া পানি গো জীবন গোয়ালিনী। কৃষ্ণ নাচতে দে কিরকম, ও জীবন গোয়ালিনী ও রসের বিনোদিনী। মথুরা দ্বীপে চতুগ্র মিশাইয়া পানি গো জীবন গোয়ালি। নীতি নীতি যাও গো রাধে আমারে ভাড়াইয়া, দধির ভাঙ্গ ভেঙে দেব, ওরে দধির ভাঙ্গ ভেঙে দেব, লইব লুটিয়া গো ও জীবন গোয়ালি। ওরে মাঝি আমাদের পার করে দাও, আরে পার করে দেব আমার ভাঁচোরা নৌকো। যোগ মাসির দ্বারায় একটা ভাঁচোরা নৌকো নিয়ে এসেছে, অনেকদিন রাধারানীর সঙ্গে মিলিত হতে পারেনি, তাই ধরেছে জল তরঙ্গের খেলা খেলবে। ডাঁয়ে ডাঁয়ে প্রেম করছে, এবার জলে প্রেম করবে, তাই নৌকোয় চাপিয়ে দিয়েছে, আর চাপায়নি বলছে এক একজন করে। আমার নৌকাটা তো হালকা আর তোমরা এতগুলো একজন একজন, তার মানে রাধারানীকে তুলতে পারলে একবার ছো করে নিয়ে চলে যাবে। বলছে তাহলে একজন একজন পার করবে? হ্যাঁ একজন একজন। বললো আমরা তো হালকা আছি। বল হালকা তোমাদের দধির ভাণ্ড এতগুলো, তবে দেখো পার করতে পারি, কিন্তু মাছ দরিয়ায় গিয়ে যদি ইদিক উদিক হয় আমি তখন জানি না। তো আস্তে আস্তে সব তুলে নিয়েছে। এই তো মধুর রসের লীলা, তার মানে কৃষ্ণ সরাসরি রাধাকে আলিঙ্গন কেমন করে করবে, নৌকা ছাড়া হবে না তো, লাভ কেটে পড়লে জানতে পারবে, ধরতে পারবে, ইঙ্গিতে আকার ইঙ্গিতে মিলিত হবে, তাহলে মাঝে বসি দিয়ে আর দুদিকে পা দিয়ে দোলাচ্ছে। তখন কবিগণ আরে বাঁচাও, রাধারানী বলছে বাঁচাও, কৃষ্ণ তখন বেশ দোলাচ্ছে, দাঁড়াও, আরে কেন এমন বায়ু হলো আর কেমন এমন করে হাওয়ায় দোল দিচ্ছে আমি তো বুঝতে পারছি না, ও আকাশে মেঘ করেছে গো, প্রলয় কাণ্ড। কেন জানো? তোমাদের মাথার কালো চুল না, ওই চুলগুলো আর মেঘ ধরে নিয়ে আকর্ষণ করে আরো মেঘ ঘনীভূত হয়েছে, বৃষ্টি হবে ঝড় হবে, তাহলে আমরা কি করব? বলো দয়ের ভাঁড় তোমাদের মাথায় ঢেলে দেব, দিলে ওই চুলগুলো কালো হয়ে যাবে, সাদা হয়ে যাবে। ভগীরা তখন বলছে এ মাঝি ভালো নয়। কি ভালো নয়? আমার বাপ পুরুষ সব এইরকম ভাবে মাঝিগিরি করেছে, আমি ভালো নয়, পরে পরে বুঝবে, একটু দেরি করো। আরো দোলাচ্ছে, যখন দোলাচ্ছে রাধারানী বলছে ও খকিরে আমার হিদ্দা, তোর ভাঁড়টা যে চলে গেল ছিটকে, বলে তুই ভালো করে ধর। কৃষ্ণ এমন দোলাচ্ছে, রাধারানী ছিটকে এসে কৃষ্ণকে জড়িয়ে ধরেছে। জয় জয় রাধা কৃষ্ণ, এই যে লীলা, কেউ কেউ বলে ঋষিকের মায়ের কোথায় পেল রে, এরে চুরি করে নেই, যে সব গ্রন্থে আছে, সব গ্রন্থ আহরণ করো তবে পাবে, আর না গ্রন্থ আহরণ করে কয়েক টিভি দেখবো, ভিডিও দেখবো, মোবাইলে নেটে, ওসব রসতত্ত্ব হবে না। রসতত্ত্ব জ্ঞান থাকা চাই, বাঞ্ছা কল্প তরু হস্য কৃপা। হরে কৃষ্ণ ওম জ্ঞান তিমিরাম দস্ত জ্ঞানাঞ্জন শলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায়স্তদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ ভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। শ্রী কৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি
गौर भक्त वृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बार जोर करे बोलो बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हम लोग गुरु वैष्णव का अनुगत्य में श्री गिरिराज गोवर्धन दर्शन करते करते अभी यहाँ पर पहुँचे हैं, उपस्थित हुए हैं। आप लोगों ने श्रवण किया, ये जो गिरिराज गोवर्धन है, कहते जहाँ पर प्रमद मदन लीला कंदरे कंदर थे, जहाँ पर कृष्ण की ऐसे कोई कंदरा नहीं, ऐसे कोई कुंज नहीं, जहाँ पर कृष्ण मधुराति मधुर उन्होंने लीला नहीं किया, संपूर्ण ये लीला उत्तम प्रभु इधर आ जाओ अंग्रेजी में बोलने उत्तम महाराज, इसलिए ऐसे कोई लीला स्थली नहीं, यहाँ पर अद्भुत लीला ठाकुर ने किया है। इसलिए अभी जहाँ पर हम पहुंचे हैं ये स्थान, यहाँ पर श्री आप लोगों ने श्री चक्लेश्वर महादेव का दर्शन किया। ये जो जितने सारे धाम में शंकर जी को जरूर दर्शन करोगे, काम्यवन में जाओ कामेश्वर महादेव, जब श्री वृंदावन में जाओ श्री गोपीश्वर महादेव, मथुरा में जाओ श्री भूतेश्वर महादेव, और गिरिराज गोवर्धन में ये श्री चक्लेश्वर महादेव है। इसलिए यही जो चक्लेश्वर नाम इनका क्यों हुआ, बोले जिस समय इंद्र ने बारी वर्षण किया, अभी जब इंद्र ने जब बारी वर्षण की, इतने में सारे ब्रजवासियों को ऊपर में जब घोर विपद पड़ी, इतने में कृष्ण ने श्री गिरिराज गोवर्धन को कृष्ण ने उठा लिया, बोले श्री गिरिराज महाराज की, और जितने ब्रजवासी सबके सब श्री गिरिराज की तलहटी में आ गए, और तलहटी में आकर के कृष्ण के मुख दर्शन कर रहे हैं, बड़े आनंद में हैं, बड़े आनंद में यहाँ पर रह रहे थे सबके सब। कोई कोई प्रश्न करते हैं, कृष्ण 7 दिन तो गिरिराज उठा लिया, अब ब्रजवासी 7 दिन तक ये नाच कीर्तन करते रहे, क्या उनको नींद भी आई नहीं, क्या 7 दिन तक गिरिराज की तलहटी में नाच कूद करते रहे, उनको 7 दिन बिता कैसे? अगर हमें बोलो ना 1 घंटा खड़े हो जाओ, हमारा प्यार दर्द हो जाता है, लेकिन फिर ब्रजवासी 7 दिन तक कैसे गिरिराज की तलहटी में कैसे बिताया, कहते वहां पर बताते हैं सबके सब कृष्ण का मुख दर्शन कर रहे थे। कृष्ण की मुख दर्शन करते समय श्री रूप गोस्वामी कहते हैं कृष्ण के अंदर में 4 माधुर्य है, कहते उसमें 1 माधुर्य है प्रेम माधुर्य, जिसको रूप गोस्वामी कहते प्रेम माधुर्य में उन्होंने उदाहरण दिया है। पहला उदाहरण दिया कृष्ण जब गोचारण करते हुए आते हैं और बड़ी मीठी मीठी प्यारी प्यारी कृष्ण बंसुरी बजाते हैं, और बंसी ध्वनि सुन करके जितने ब्रजवासी सवेरे कृष्ण गए थे और शाम को आ रहे हैं, अभी सारा दिन कृष्ण का दर्शन नहीं मिला, सारे ब्रजवासी आ करके हैं अपना गोपियां अपना घूंघट उठा कर कृष्ण की मुख दर्शन करते हैं। कृष्ण का मुख जब दर्शन करते हैं, आंखों का जो पलक झपती है वो पता नहीं चलता कितने जल्दी झपती है, लेकिन गोपियां क्या कहती हैं, बोले त्रुटि जुगायते त्वांगमपश्यताम कोटिला कुंतला निंदा करते हैं, कहते ब्रह्मा को तो सृजन करना आता ही नहीं, कृष्ण कितने सुंदर कितने प्यारे हैं, और उनको दर्शन करने के लिए तुमने 2 आंख दे दिया, फिर 2 आंख में बीच बीच में फिर ये पलक झपती हैं, पलक झपती इतनी जल्दी पता नहीं चलता है, लेकिन गोपियां क्या कहती हैं, बोले त्रुटि जुगायते त्वां मपश्यताम, हे श्याम सुंदर तेरे को दर्शन किए बगैर करोड़ युग बीत गया। कहते एक उदाहरण, दूसरा उदाहरण देते हैं, देखना आनंद में समय पता नहीं चलता, लेकिन दुख में एक पल पल भी इतना बड़ा कठिन है, लेकिन यहाँ पर गोपियां क्या कर रही थी, कृष्ण के मुख दर्शन कर रही थी। दूसरा उदाहरण देते हैं, कृष्ण जब रास लीला करते हैं, वो ब्रह्मा का 1 रात्रि तक 1000 चतुर जगत को रास लीला किया,
लेकिन गोपियों को लगा कैसे अभी आए और अभी अभी खत्म हो गया। इसलिए जब ब्रज गोपियां कृष्ण की मुख दर्शन कर रहे थे, सारे ब्रजवासी कृष्ण की मुख दर्शन करते हुए, हाँ, जब गोपियों को ब्रह्मा का एक दिन उनको ब्रह्मा जैसे एक सौ चतुर्युग बीत सकता है, पर सात दिन कैसे बीत नहीं जाएगा। इसलिए आनंद में सबके सब वहां पर आनंद में कीर्तन कर रहे थे। इतने में जब आकाश से बारिश हो रही थी, इतने में श्री शंकर जी, इनका नाम चक्रेश्वर महादेव है। चक्रेश्वर मतलब क्या? चक्र जस ईश्वर सहैव चक्रेश्वर, चक्र जिनका ईश्वर है, चक्रधारी जिनका ईश्वर है। इसलिए उन्होंने भगवान को प्रार्थना किया, ठाकुर जी अभी ये ब्रजवासियों को ऊपर में बड़ा विपत्ति, भारी विपत्ति पर आई है, इसलिए आप इनको रक्षा करो। इतने में कृष्ण अपना सुदर्शन चक्र को उन्होंने भेज दिया। सुदर्शन चक्र ने करोड़ों हैं करोड़ सूर्य के तेज को प्रकाश करते हुए आकाश में जितने बारिश आई, सारी बारिश को उन्होंने क्या किया, सबके सब ऊपर में सुखा दिया। कभी ये कारण बताते हैं, कभी कभी शंकर जी, जब श्री शंकर जी इनका दो स्वरूप, एक रुद्र स्वरूप और एक सदाशिव स्वरूप में, जब श्री शंकर जी सदाशिव स्वरूप होते हैं उनका भी चक्र होता है। इसलिए मानव चक्रों का आदेश दिया तुमने, ये ब्रजवासियों को रखा कर, तो ये एक अर्थ है। क्या दूसरा बताए, बोले भैया इतना पानी गया कहाँ? दूसरा कारण बताया, श्री अनंत देव ने चारी तरफ में बेष्टित हो गया, एकदम चारी तरफ में घेर गए, घेर करके बांध बांध दिए सबके सब पानी को, यहीं रोक लिया। तीसरा कारण, कभी भक्त लोग कहते हैं, बोले जिस समय कभी त्रेता युग में जब माता सीता को भगवान राम ने उधार करके लाए, अभी सीता माता जी सोच रही है, भैया संतों के आशीर्वाद से मैंने लंका से आया, कभी संतों सेवा थोड़ी करनी चाहिए। तो कभी कभी राम को बोलते हैं, कभी कभी संतों को थोड़ा बुला दो, इच्छा करता है कभी पूरी हलवा थोड़ा सब्जी बना कर खिलाओ, लेकिन संत लोग तो थोड़ी भोजन करते हैं, इनका पेट भर जाता है, भले आनंद नहीं आता है, दो चार पूरी से पेट भर जाती है, ऐसे संतों सेवा करके मेरे को आनंद तृप्त नहीं हो पा रहा है। इसलिए ऐसे कभी संतों को बुलाओ जैसे खिला करके आनंद आए। उन्होंने अगस्त ऋषि को बुलाए, अब पता है जो संपूर्ण समुद्र को पानी को चूल भर में उन्होंने पान कर लिया। बोले ऋषिवर थोड़ी सी है, थोड़ी सी क्या दिखा देना, जादू दिखा देना। मैया सीता ने उनकी सेवा करते करते पूरी रख करके जाए तो सब्जी लाते, पूरी खत्म, और सब्जी लग करके हलवा लाए तो सब्जी खत्म, और जब पूरी लेने के लिए जाते हैं हलवा खत्म। मैया सीता तो सेवा करते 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 करते, बोले ये कैसे बाबा पेट ही नहीं भर रहा है। इसलिए उन्होंने सारे रिद्धि सिद्धियों को बुला दिए, बोले थोड़ी सी आ जाओ, सारे रिद्धि सिद्धि सबके सब लग गए, लेकिन सबके सब खाना बनाने लग गए, लेकिन बाबा का और पेट नहीं भरता है। जो समुद्र पानी को चूल भर में पी ले उनके लिए किया कुछ नहीं। मैया सीता तो सवेरे से ले शाम तक उनकी शरीर से पसीना पसीना बहने लग गई, बोले हे भगवान कहां से बाबा को लेकर आ गए, इनका पेट नहीं भर रहा है। इतने भगवान राम ने कहा बाबा अभी काम हो गया है, अभी खाना बंद करो, देखो अभी तो आपको भोजन करा दिया, अभी जब जरूरत पड़ा ना फिर तो आपको बुला दूंगा, फिर आपको पानी पिलाने के लिए फिर याद कर लूंगा। जिस समय इंद्र ने भारी वर्षण कराया, बोले बाबा आ जाओ, एक अवतार में तो आपको हमने पूरी हलवा और हमने आपकी सब्जी खिलाई, अभी एक अवतार में कृष्णा अवतार आपको मैं पानी पिलाऊंगा। कहते श्री अगस्त ऋषि आ गए, आकर के एक कोण में अंजलि बांध कर उन्होंने खड़े हो गए, और जितनी बारिश हुई और अगस्त ऋषि ने क्या किया, सबके सब पानी को उन्होंने पान कर लिया। इसलिए कहते ये चक्लेश्वर महादेव अपने पास में देखा श्री सनातन गोस्वामी का भजन कुटीरी है, यहीं पर श्री सनातन गोस्वामी को साथ में शंकर जी की बड़ी उनकी संबंध थी। इसलिए ये चीज हमारे भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के अंदर में ये चीज दिखाई पड़ता है। जैसे शिवरात्रि आए ना, महाराज जी हमारे श्री महाराज जी शिवरात्रि व्रत को विशेष महत्व देते थे, इनकी भी शंकर जी को साथ में विशेष उनकी कृपा प्राप्त हुई। इसलिए यहीं पर श्री सनातन गोस्वामी जहां जाते थे, जब कामेश्वर में जाते थे कामेश्वर महादेव के पास में रहते थे, श्री मथुरा गए थे श्री भूतेश्वर, चक्लेश्वर यहाँ पर गोवर्धन में आए थे श्री चक्लेश्वर पास में, और वृंदावन में जाए थे श्री गोपेश्वर और बनखंडी महादेव को दर्शन करते थे। जब यहीं पर रहते थे, अभी यहीं पर रहते रहते शंकर जी को ऊपर में दूध दही और सबके सब पंचामृत डालते हैं, अभी जहां पर गंधा होगा वहां पर तो मच्छर होएंगे। शंकर सनातन गोस्वामी बैठ करके जब भजन करते थे, ये मच्छर बड़े तंग करता है। इतने में सनातन गोस्वामी बोले बाबा मेरे रहना यहाँ कठिन। बोले क्या हो गया?
बोले यहाँ पर बहुत मच्छर तंग करते भैया और हम कहीं जा रहे हैं। इतने में श्री चक्लेश्वर महादेव ने कहा मैं आपको वरदान देता हूँ आज से कभी यहाँ पर मच्छर नहीं होंगे, कभी यहाँ मच्छर नहीं होंगे। अभी भी यहाँ पर भले ही जितने गंदे की क्यों नहीं हो जाए लेकिन यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होते हैं। श्री सनात श्री शंकर जी ये सनातन गोस्वामी का संग क्यों प्रार्थना करते हैं? कारण है शंकर जी कौन है? कहते शंकर जी वैष्णवा नाम जथा संभो। इसलिए श्री तुलसीदास जी कहते हैं शिव सम को रघुपति व्रतधारी, मतलब शंकर जी के बराबर जगत में रघुपति का व्रत कौन धारण कर सकते हैं। इसलिए श्री शंकर जी पंचमुखे राम नाम गान त्रिपुरारी, महामंत्र जयी जपत महेशा काशी मुक्ति हेतु उपदेशा। ये पंचमुख में शंकर जी क्या करते हैं? बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। हर समय हरि नाम करते हैं शंकर जी। और श्री सनातन गोस्वामी कौन है? कहते ये कृष्ण लीला में ये लवंग मंजरी है, ये लवंग मंजरी है। शंकर जी के हृदय में भी वासना, क्या वासना है? इसलिए शंकर जी जब श्री रासलीला में प्रवेश करना दर्शन करना चाहते हैं उनका तो गुलचा मारकर वहां से निकाल दिया शंकर जी को, वो निकाल दिया। इनके हृदय में भी किस भावना है? ब्रज रस की भाव है। और सनातन गोस्वामी कौन है? श्री लवंग मंजरी, कृष्ण लीला में ये लवंग मंजरी। कहते ना कृष्ण रस भाविता मति क्रियताम कुत यदि लभ्यते तत्र लौल मूल्य मेघलम कोटि सुकृति न लभ्यते। कृष्ण भक्त रस में और कृष्ण भक्ति रस में जो भाविता, अगर राधा रानी की रस भाव में किसका मति अगर हो तो है, अगर राधा जी के प्रेम को अगर कोई पाना चाहते है ना क्या करना पड़ेगा? ऐसे जो राधा रानी की जो अनुचरी है, राधा रानी का जो दास्य भाव में जो डूबा हुआ है, अगर ऐसे भक्तों का संग करना क्या होगा? धीरे धीरे उनका भाव भी आपके अंदर में ये संक्रमित तो होगा। इसलिए शंकर भी ये सनातन गोस्वामी लवंग मंजरी है इनकी संग के लिए लालायित है। बोले आज से मैं अभिशाप देता हूँ यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होगा, तब से यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होता है। कहते ये वह स्थान है जब श्री सनातन गोस्वामी रोज श्री गिरिराज गोवर्धन की ये परिक्रमा करते थे। परिक्रमा करते हुए जाकर के श्री मथुरा से माधुपुरी और वृंदावन में जाकर के भोजन करते थे। जब श्री सनातन गोस्वामी परिक्रमा करते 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 यहीं पर आए हैं, यहीं पर आते ही बहुत कड़क धूप था, उन्होंने यहीं पर आकर के वृक्ष के नीचे श्री सनातन गोस्वामी बैठ गए। जब बैठ गए यहीं पर ही कृष्ण स्वयं बलराम स्वयं प्रकट हुए। बोले बाबा सारा जीवन तुमने परिक्रमा लगाई, अभी वृद्ध हो गए हो, अभी इतने परिश्रम करने का कोई जरूरत नहीं, अभी वृंदावन में रहो और अपना साधन भजन करो। लेकिन सनातन गोस्वामी मानने के लिए तैयारी नहीं, बोले नहीं जब तक मैं जिंदा रहूंगा तब तक गिरिराज परिक्रमा में लगाऊंगा। बोले क्यों लगाएंगे भैया? हम लोग क्या करते हैं, अगर कोई ज्यादा परिश्रम हो ना, हम तो अपना साधन भजन को भी हरिनाम करना अपना साधन भजन को हम छोड़ देते हैं। लेकिन श्री सनातन गोस्वामी साधारण नहीं है, हैं? और कहते जो साधन भजन करते हैं ना, साधन में भी एक आनंद है। साधन में भी कहते दूसरे जो कर्म योग ज्ञान में कठिन है साधन, लेकिन जो भक्ति जगत में जो साधन है वो आनंद है। भक्ति जगत में साधन में भी आनंद है और सिद्ध अवस्था में भी आनंद है। इसलिए भक्त लोग साधनों को ही अपना जीवन सर्वस्व मान लेते हैं। क्यों? भक्ति जगत में साधन में भी भगवान का नाम में, उनकी सेवा में, उनकी भक्ति में। तीर्थ महाराज को देखो, अभी थोड़ा तबीयत थोड़ी इधर उधर हो गई, लेकिन तभी देखो उनका चैन नहीं पड़ा, सब कुछ वहां देखभाल करके फिर यहाँ पर आ गए, क्या करते हैं? हाँ, अभी महाराज जी सब्जी मंडी में गए थे अरनकुटी के लिए, महाराज का थोड़ी तभी किसी कारण से हाँ, लेकिन तब भी महाराज के अंदर में कितने उत्साह देखो, कितने उत्साह, सवेरे सबसे पहले उठेंगे, आरती में आएंगे और कथा में आएंगे, पूरा परिक्रमा की सारे एक एक बात को हाँ नजर लगाते हैं। बोले कारण क्या? बोले कारण है भक्ति जगत में जो साधन है ना, भक्ति जगत में जो सेवा है, इसलिए शास्त्र कहता है अतः श्री कृष्ण नामादि न भवेत ग्राह्य इंद्रियई सेवन मुखई जिह्वादो स्वयमेव स्फुर तत्व। इसलिए जब तक तुम्हारी सेवन मुखी वृत्ति नहीं होगी ना, सेवा में भावना नहीं रहेगी, तब तक भैया ये जिह्वा में कृष्ण नाम नहीं होगा। इसलिए जिसकी अंदर में जितने सेवा वृत्ति,
इसलिए भगवान कहते हैं वस्य कुर्वन्ति माम भक्त्या सतपत्निं सतपतिम यथा। जैसे एक पतिव्रता नारी पति की सेवा करते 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 उसको इतना बसीभूत कर देती है, इतने बसीभूत कर देती है, सारा महीना काम करेगा और महीना की जो तनख्वाह ला कर किसको देता है, बोलो किसको देता है, पत्नी को देगा। अगर उससे 200 रुपया मांगना है ना, 1000 कैफियत देना पड़ेगा। इतना पैसा क्या करोगे, क्यों इतना पैसा मांग रहे हो, क्या होगा, बोले कारण किया, बोले कारण वो सेवा करती है। इसलिए सनातन गोस्वामी बोले नहीं, जब तक ये जीवन रहेगा तब तक मैं सेवा करते रहूंगा। तब कृष्ण ने यहीं पर बंसुरी बजाए, बंसी ध्वनि से गिरिराज शिला द्रवीभूत हो गया। कृष्ण अपना चरण का छाप लपटी बंसुरी और गैया का खूर उन्होंने दे करके बोले, अगर इसको 4 बार परिक्रमा लगाओगे ना, गिरिराज परिक्रमा का फल तुम्हें प्राप्त हो जाएगा। अभी वही गिरिराज शिला वृंदावन में था, फिर यहाँ से श्री जयपुर में चला गया, अभी राधा दामोदर मंदिर में अभी वो शिला विद्यमान अभी भी है। कहते यहीं पर आप लोगों ने श्रवण किया, यहीं पर ये पारंग घाट है, यहीं पर ही उसी समय यहाँ पर श्री नौका विलास में यहीं पर गंगा, यहीं पर जो गंगा आप लोग दर्शन कर रहे हैं, कभी ब्रजवासियों को मन में इच्छा हुई दशहरा में गंगा स्नान करने के लिए जाए, अभी देखा सारे ब्रजवासी गंगा स्नान करने के लिए तैयारी है। कृष्ण ने देखा, देखो ये ब्रजवासी कितने भोले भाले, देखो तो सही हैं। कहते ये ब्रज धाम क्या है, रसखान कहते हैं, किरत सुता के पग पग में प्रयाग जहां, केशव के कली कुंज कोटि कोटि काशी है, गोपिनी की द्वार पे है बसत है हरिद्वार, बद्री केदारनाथ बसत दास दासी है, स्वर्ग अपवर्ग हम लेकर करेंगे किया, जानते तो नहीं है हम श्री वृंदावन, हम श्री गोवर्धन वासी है। बोले देखो ये ब्रजवासी कितने भोले भोले, बोले कण कण में जहाँ प्रयाग है, केशव के कली कुंज कोटि कोटि प्रयाग, यहाँ पर काशी कोटि कोटि। और जब नंद बाबा कृष्ण को कहते लाला मेरे खड़ाऊ ले आओ, कन्या क्या करते हैं, ठुमक ठुमक कर चलते हैं, हाथों में नहीं उसको सर पर रख करके आते हैं। ये कृष्ण कौन है, ये गंगा है कौन, बोले कृष्ण का अंशक जैसे वामन देव, इनके चरण से ये निकली है श्री गंगा, लेकिन ये कृष्ण स्वयं कौन है, ये कृष्ण भगवान स्वयं ये कृष्ण है। बोले देखो जिस नंद बाबा का ज्योति में धारण करता हूँ, अगर नंद बाबा कभी पान खाते हैं ना, कृष्ण दोनों उंगुल से निकाल कर ना झूठन खाते हैं, कृष्ण उनको झूठन खाते हैं। और ये ब्रजवासी क्या कह रहे हैं, बोले मेरे चरणामृत में, जब मैं जिनका चरणामृत लेता हूँ ये कहते मेरे चरणामृत में ये स्नान करेंगे। इसलिए ये ब्रजभूमि साधारण भूमि नहीं है, ये ब्रजभूमि चिंतामणि है, वृक्ष कल्प वृक्ष है। इतने में बोले बाबा कहाँ जाओगे, बोले लाला हमारी इच्छा हो रही है हम गंगा स्नान करने जाएंगे। बोले गंगा तो यहीं पर है, बोले कहाँ पर, बोले मेरे साथ में आना। सबके सब कृष्ण ब्रजवासियों को लेकर के यहीं पर आए और यहीं पर आकर के उन्होंने अपना मन मन में उन्होंने गंगा को उन्होंने स्मरण किया। स्मरण किया तो साक्षात मानसी गंगा यहीं पर प्रकट हुई, साक्षात मगरमच्छ के ऊपर में गंगा देवी यहाँ पर स्वयं प्रकट हुए। ब्रजवासी गंगा को नहीं, गंगा स्वयं ब्रजवासियों को दर्शन करते हुए अपना जीवन को धन्य किया। इसलिए हम जिस गंगा में नहाने जाते हैं ना, वो गंगा से करोड़ गुण ज्यादा महत्व है, ये मानसी गंगा है। कहते वो गंगा में जितने नहान पर जब जितने सुकृति, इससे करोड़ गुण ज्यादा सुकृति मिलेगा अगर ये मानसी गंगा में नहाओगे। बोले क्यों, बोले वो गंगा तो कृष्ण के चरण से निकली, लेकिन ये गंगा कहाँ से प्रकट हुई, बोले प्रकृति ये श्री श्याम सुंदर के हृदय से ये गंगा प्रकट हुई, इसलिए उससे ज्यादा महत्व। और यहीं पर ही ब्रज गोपियां दूध दही लेकर के यहीं आया करती थी और जो आवाज लगाती थी, कृष्ण टूटे फूटे नाव लेकर के आ जाते थे, बोले तुमको मैं गंगा पार करा दूंगा, बोले देखो एक एक कर पार कराऊंगा, दो दो नहीं है। बोले कभी कभी कृष्ण कहते थे देखो मेरी जो नाव है ना, कल एक मन ही ढो सकता है, एक मन ढो सकता मतलब अगर एक मन से अगर मेरे को भजन करोगे तो ये संसार से पार करा दूंगा। लेकिन इतने में उनको नाव में बैठा करके ना कृष्ण बीच में ले जाते हैं और नाव को जोर जोर से हिलाते हैं। जब हिलाते बोले देखो मेरे नाव तो एक मणि ढो सकता है। ललिता बड़े तो विचित्र, ललिता बड़े तो बातुल है, बोलने में बड़ा तेज है, प्रखरा है। बोले तू बोला नहीं कि मैं तो अकेले ही 3.5 मणि की हूँ, और ये गोपी देखो ये 4 मणि की है, देखो ये गोपी का देखो ये 2.5 मणि है, इसका देखो 2 मणि है,
तुमने क्यों पहले नहीं बता दिया, तुम्हारा नाम एक मणि ढो सकता है। लेकिन गोपियां कृष्ण के मन की भावना समझते हैं, बोले देखो श्याम सुंदर, यद्यपि हम देखने में बहुत लगते हैं, लेकिन हमारा जो मन है ना एक ही है, मन हमारी एक ही है। क्यों? हमारी मन में तेरी सिवाय हमारी मन में और कोई नहीं बैठे है। कृष्ण कहते ठीक है मैं पार करा दूंगा। कृष्ण उनको लेकर के बीच में जब हिलाते हैं, बोले देखो तुम्हारी जो दूध है ना दही, ये बड़ा भोजन है, जल्दी जल्दी फेंको, उसको भी फेंक देते हैं। बोले अभी भी तुम लोग अलंकार बड़ा भारी है, क्योंकि पहले माताएं सर से लेकर सर सिर तक, प्यार से लेकर सर तक अलंकार पहना कर पांच पांच दस दस किलो की, इसलिए बोले ये भी भोजन उसको भी फेंक दिए। पहले बोले माताएं जो कपड़ा पहनते थे ना सोने चांदी की एम्ब्रॉयडरी का काम, जिसमें पांच पांच दस दस किलो होता था, अभी भी तुम्हारी वस्त्र में भी मिल जाता भोजन है, तुम्हारा वस्त्र भी ढो नहीं सकता है। कृष्ण इनके साथ में हंसी दिलाई करते हैं, जब नाव को जोर से हिलाते हैं, इतने में राधा रानी श्याम सुंदर को पकड़ लेती हैं, क्योंकि गोपियों की भावना क्या है, इनकी भावना क्या, इनके जुगल मिलन हम कब कराए। जब राधा कृष्ण के जुगल मिलन होता है, यहीं पर जोग माया बीच में बड़ा सुंदर एक टापू सा प्रकट कर देती है, बड़े सुंदर कुंज बना देती है, राधा गोविंद कुंज में प्रवेश करते हैं और गोपियां मिल करके उनको जय जय राधा कृष्ण युगल मिलना आरती कबुतम सखी कबुतम मदन मोहन रूप त्रिभंग सुंदर पीतंबर सिखिभुज चूड़ा मनोहर ललित माधव वामी वृषभ अनुकरण नील वसन गौरी रूपे गुण धन नाना विध अलंकार करी जल माल हरिमन विमोहन बदन उजोड़ सीता खी सखी अन नाना रागे गाय प्रिय नर्म सखी जत चामर दुलाय श्री राधा माधव पद सरसी जयासे प्रकटि विनोद सखी। इसलिए ये स्थान संपूर्ण लीला के द्वारा रचित स्थान है, इसलिए हम लोग यहाँ प्रणाम करते हैं, यहाँ चरण धूल लगाओ, क्योंकि यहाँ का जो धूल चिंतामणि मतलब सारे चिंताओं को इच्छा को ये पूरी कर सकते हैं। बोले श्री सनातन गोस्वामी की, बोले श्री चक्लेश्वर महादेव की, बोले श्री गिरिराज महाराज की। हरे कृष्णा। Now Uttam will speak in English, after that Sridhar will speak something in Bengali.